नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और आप देख रहे हो हेल्थ एंड लाइफ स्किल्स। दोस्तों, यहाँ पर हम हेल्थ से रिलेटेड नॉलेजेबल वीडियोस पोस्ट करते हैं, तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। आपने अक्सर देखा होगा कि चाहे जितनी ठंड पड़े या मौसमी बीमारियाँ घेरने वाला मौसम हो, कुछ लोग सर्दी जुकाम की गिरफ्त में कभी नहीं आते। आखिर इसका क्या राज है? इसका राज है एक्सरसाइज। जी दोस्तों, आज हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे कि कैसे एक्सरसाइज बचाती है सर्दी जुकाम से। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। कड़ाके की ठंड हो या बीमारियां घेरने वाला मौसम हो, एक्सपर्ट्स की माने तो सर्दी जुकाम से बचाने में एक मुख्य वजह है एक्सरसाइज। अमेरिका के नॉर्थ कैरोलिना स्थित एपेलिशियन स्टेट यूनिवर्सिटी के ह्यूमन परफॉर्मेंस लैब के डायरेक्टर डेविड नीमैन अपनी स्टडीज़ के निष्कर्ष में कहते हैं, आप शारीरिक रूप से जितना स्वस्थ और एक्टिव रहेंगे, सर्दी जुकाम से उतना ही सुरक्षित रहेंगे। दरअसल रोजाना 30 मिनट या इससे अधिक अवधि तक ब्रिस्क वॉक यानी तेज चलना या अन्य प्रकार की एक्सरसाइज से शरीर में वाइट ब्लड सेल्स का प्रवाह तेज हो जाता है। यह वाइट ब्लड सेल्स रोगों से लड़ने में मदद करते हैं। हालांकि एक्सरसाइज का तात्कालिक असर करीब 3 घंटे तक ही रहता है, किंतु जब आप एक्सरसाइज नियमित दिनचर्या में शामिल कर लेते हैं तो रोगों से लड़ने की क्षमता में स्थायी रूप से इजाफा होता है। वैज्ञानिकों का कहना है कि रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाने के लिए एक्सरसाइज के साथ ही पर्याप्त नींद भी जरूरी है। इस बात की तस्दीक यूनिवर्सिटी ऑफ वॉशिंगटन के न्यूरोलॉजी एंड स्लीप मेडिसिन के प्रोफेसर नैथानियल वॉटसन ने अपनी रिसर्च स्टडीज में की है। वॉटसन का कहना है कि नींद पूरी न होने पर जल्दी बीमार पड़ने का खतरा पैदा हो जाता है, इसलिए स्वस्थ रहने के लिए पर्याप्त नींद जरूर लें। रोगों से बचाव के क्रम में एक्सरसाइज और अच्छी नींद का फायदा तभी है जब शरीर को भोजन में सभी जरूरी पोषक तत्व मिलें। इस संदर्भ में यूनिवर्सिटी ऑफ पेंसिल्वेनिया के इंस्टीट्यूट ऑफ इम्यूनोलॉजी के पोस्ट डॉक्टोरल रिसर्चर डॉक्टर जेसन गोल्डस्मिथ इस संबंध में सलाह देते हैं कि रोगों से सुरक्षित रहने के लिए विशेष रूप से विटामिन बी, विटामिन सी, जिंक और विटामिन डी युक्त आहार का ही सेवन करना चाहिए। हरी सब्जियों, फलों और ड्राई फ्रूट्स में ये पोषक तत्व प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, और आपने अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिए, जिससे कि आने वाली वीडियोस आप तक आसानी से पहुंच सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।